देखो, एक बात आप मानो या ना मानो, जब तक आप अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट नहीं लगाओगे ना, तब तक आपका वीडियो किसी को देखने में मजा ही नहीं आएगा। आपका वीडियो एंगेजिंग बनेगा ही नहीं। जब आपका वीडियो एंगेजिंग नहीं बनेगा तो कोई भी क्यों ना हो आपके वीडियो को स्टार्टिंग में ही छोड़ के चला जाएगा। तो हमें अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है। लेकिन जब हम साउंड इफेक्ट लगाने जाते हैं तो यार हम वहाँ पर सही से साउंड इफेक्ट लगा नहीं पाते हैं। कहीं कहीं से जाके खोजना पड़ता है कौन सा साउंड इफेक्ट कहाँ लगेगा, ये समझ में नहीं आता है। देखो, मैं सच्ची बताऊं ना तो मैं साउंड इफेक्ट को लेकर सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इस वीडियो में सॉल्व करने वाला हूँ। साउंड इफेक्ट कैसे लगाना है, कैसे आपको एक ही जगह सभी साउंड इफेक्ट मिल जाएगा और कौन सा साउंड इफेक्ट कहाँ लगेगा, सब कुछ मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। तो है ना वीडियो इंटरेस्टिंग? भाई साहब, बस एक बार यार मेरे पर भरोसा करके आप इस वीडियो को पूरा देख लो। फिर आप वीडियो के लास्ट में कमेंट में लिख करके जाओगे भाई थैंक यू। विश्वास नहीं हो रहा तो वीडियो को पूरा देखो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि भाई अगर आप मेरे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो वीडियो को एक लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार। एक वीडियो बनाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगता है मेरे भाई, तो वीडियो को ध्यान से देखना। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। देखो, मैं सबसे पहले आपको ये बताता हूँ कि आप कैसे पता करोगे कि अपने वीडियो में कौन सा साउंड इफेक्ट कहाँ लगेगा, ठीक है, और उस साउंड इफेक्ट का नाम क्या है जो अपने वीडियो में लगाओगे। उसके लिए मैं सबसे अच्छा टूल के बारे में बताता हूँ जिसका नाम है चैट जीपीटी, ठीक है। इसको प्ले स्टोर में जाना और आपको यहाँ पर सर्च करना है चैट जीपीटी। आराम से सर्च कर लेना, बहुत अच्छा से आ जाएगा, ठीक है। ये जैसे आ गया, ठीक है, ये वाला एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। इतना काम आपसे हो जाएगा। जैसे ही आप चैट जीपीटी को डाउनलोड कर लोगे तो उसको यूज कैसे करना है, कैसे पता लगाना है कि हम साउंड इफेक्ट कहाँ लगाएंगे, साउंड इफेक्ट का नाम क्या है, कौन सा साउंड इफेक्ट कहाँ यूज होगा, तो उसके लिए मैं आपको बताता हूँ। अपना चैट जीपीटी को ओपन करना है, ठीक है, और सबसे पहले आपको इमेजिन करना है आप अपने वीडियो में, जैसे मैं यहाँ से अपना वीडियो को ओपन करता हूँ। देखो, आपको भी अपना वीडियो प्ले करके देख लेना है कि वीडियो में कहाँ क्या हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही देखो एक क्लिक वाला दूसरा पार्ट आएगा वीडियो का, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, यहाँ पर देखना आप गौर से। हमें अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन जब हम साउंड इफेक्ट लगाने जाते हैं तो देखो, ठीक है, यहाँ पर जैसे हम साउंड इफेक्ट लगाने जाते हैं तो वहां पर एक ऐसा ग्लिच आया था ना, ट्रांजिशन, तो वहां पर भी कैसा साउंड इफेक्ट लगेगा मैं आपको बताता हूँ। देखो, आपको ऐसा याद कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से अपना चैट जीपीटी एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पर आपको बोलना है, ठीक है। इसको सिंपल से कमांड देना, ठीक है, जैसे मैं बोलता हूँ आपको भी वैसा बोलना है। चैट जीपीटी, जैसे मेरे वीडियो का पार्ट चेंज हो रहा है तो उस पर कौन सा साउंड इफेक्ट लगेगा, उसका नाम बताओ, ठीक है। बिल्कुल ऐसे ही आपको भी लिख देना, इसको बोल देना है और इसको यहाँ पर शेयर कर देना, ठीक है। मेरा या तो थोड़ा सा गलती से लिखा हुआ लिखा गया था, ठीक है, वहां पर ये लिख देना, ठीक है। उसके बाद देखो, आप यहाँ पर क्या लिखेगा, अगर वीडियो में पार्ट चेंज हो रहा है तो ट्रांजिशन लग रहा है तो वहां पर आपको ऐसा इस नाम से साउंड इफेक्ट लगाना है। देखो, यहाँ पर आ गया नहीं इस नाम वाला, ठीक है। तो मैं आपको बता दिया कि आपको कैसे पता लगाना है कि कौन सा जगह पर कौन सा साउंड इफेक्ट लगेगा। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि साउंड इफेक्ट को लगाना कैसे है। सॉरी, मैं आपको पहले ये बता देता हूं कि आपको एक ही जगह साउंड इफेक्ट सब साउंड इफेक्ट कहां मिल जाएगा, ठीक है। मैं उसके देखो, आपको यहां से बैक आना है एंड आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। फिर आपको यहां पर सर्च करना है VPN, ठीक है, बिल्कुल ऐसा लिखना है। उसके बाद यहां से सर्च कर लेना है और आपको यहां से कोई VPN को यूज नहीं करना है, सिंपल से आपको ये VPN को डाउनलोड कर लेना है। ये मैं आपको इसलिए डाउनलोड करने के लिए बता रहा हूं क्योंकि इससे हम कैपकट में काम करेंगे, तो इसको ऑन कर लेना, ठीक है, इसको कनेक्ट कर लेना। सिंपल से आपको ओपन में जाना है और मैं आपको पहले ही बता देना चाहता हूं, अगर आपके पास कैपकट एप्लीकेशन नहीं है तो आप अभी भी घबराओ मत, क्योंकि बिना कैपकट के भी मैं आपको एक एप्लीकेशन और बताऊंगा जिससे आप अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट ले सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ ओपन में जाओ एंड यहाँ पर ओपन में जाने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। फिर आपको ऊपर VPN में जाना है और यहाँ पर एक कनेक्ट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करके कनेक्ट कर लेना। मैं यहाँ से जल्दी से कर लेता हूँ। देखो, जैसे ही कनेक्ट कर लोगे ना उसके बाद यहाँ पर डिस्कनेक्ट का ऑप्शन आने लगेगा, ठीक है। अगर आपको देखो कैपकट बहुत इजी से डाउनलोड कर सकते हो आप। सबसे पहले आपको गूगल में जाना है और यहाँ से आपको कोई सा भी एक कैपकट ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपको कैपकट पर दबा के रखना है और उसको यहाँ से क्लियर डेटा कर देना है। ऐप इन्फो में जाना है एंड उसके बाद स्टोरेज यूजेज में जाकर के क्लियर डेटा कर देना, ठीक है। इतना काम आपसे हो जाएगा। फिर आपको यहाँ से बैक आ जाना है। देखो, मैं आपको कैपकट में वीडियो इंपोर्ट करने के लिए बता, सबसे पहले आपको अपना कैपकट एप्लीकेशन को ओपन कर लेना, ठीक है, डेटा करने के बाद। उसके बाद यहां से देखो इसको ओपन कर लेना, ये थोड़ा सा भी लोडिंग हो रहा है। उसके बाद आपको न्यू प्रोजेक्ट में जाना है एंड अब यहां से आपको वही कोई वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है।
देखो सिंपल सा आपको अपना वीडियो कैपकट में इंपोर्ट कर लेना है। अब यहाँ से मेन काम स्टार्ट हो जाता है, तो आप यहाँ से मतलब अच्छा से देखो। अब आपको यहाँ पर अपना वीडियो प्ले करना है और देखना है कहाँ पर ट्रांजिशन लग रहा है। ठीक है, ये देखो एक बात आप मानो या ना मानो, ठीक है, यहाँ पर एक ट्रांजिशन लग रहा है ये वाला। ठीक है, इस पर यहाँ पर वही साउंड इफेक्ट को लगाएंगे। सबसे पहले आपको चैट जीपीटी एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ से क्या बोला था ये आपको, यहाँ इसमें से आपको कोई सा भी एक साउंड इफेक्ट यूज कर लेना। ठीक है, तो मैं यहाँ से 3 नंबर का कर लूंगा, स्विच। ठीक है, इसका नाम है। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ कैपकट में आना है और नीचे आपको एक ऑडियो वाला बटन होगा ये, इस पर आपको टैप करना है। ठीक है, फिर आपको साउंड में जाना है एंड आपके सामने देखो मतलब एक ही मतलब कितना ज्यादा साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ऊपर आपको यहाँ पर सर्च वाले बटन में जाना है और वो कैपकट जो मतलब चैट जीपीटी से जो बोला था ना, वही मतलब नाम को यहाँ पर सर्च कर लेना। ठीक है, मैं अपने आइडिया से बता रहा हूँ सब कुछ, मैं कहीं से कॉपी करके नहीं बना रहा हूँ, इसीलिए मतलब सब कुछ आपको अपना आइडिया से बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको लिखना है स्विच। ठीक है, बिल्कुल ऐसा लिख लेना है। उसके बाद यहाँ पर सर्च कर देना है। देखो आपको ये फर्स्ट मतलब पहले नंबर पर ये देखो साउंड इफेक्ट आ गया एंड आपको यहाँ से मतलब पहले सुन लो आप, जिसको मतलब आपको जो भी अच्छा लगे ना वो आप इजिली यूज कर सकते हो। मैं प्ले करता हूँ। ठीक है, मुझे ये वाला अच्छा लग रहा है, ये फर्स्ट वाला। ठीक है, इस पर आपको टैप करना है। फिर आपको यहाँ पर प्लस वाला है ना, इस पर आपको टैप कर देना। ठीक है, ये देखो यहाँ पर आ जाएगा। अब देखो आप मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर साउंड इफेक्ट लगाना कैसे है। अब देखो यहाँ से बैक आ जाओ। ठीक है, सॉरी बैक नहीं आना है। और देखो आपको यहाँ पर अपने ये व्हाइट वाला लाइन जो है ना, मैं आपको दिखाता हूँ, ये व्हाइट वाला लाइन ये इसको मतलब जहां आपका ट्रांजिशन लग रहा है ना, इसको इधर स्क्रॉल करते जाना है और जहां ट्रांजिशन लग रहा है वहां पर इसको जाके हाँ यहाँ पर लग रहा है, यहाँ पर आपको रख देना। ठीक है, उसके बाद आपको ये जो है ना ऑडियो, इस पर आपको दबा के रखना है और यहाँ पे इस इतना मतलब व्हाइट लाइन के पास रख देना। उसके बाद यहाँ से इसको छोड़ देना। फिर आपको वही ऑडियो पर क्लिक करके इसका वॉल्यूम बढ़ा देना। ठीक है, अब देखो मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसे सेट हुआ है। देखो एक बात आप मानो या ना मानो, जब तक आप मतलब पूरा अच्छा से सेट हो गया। ठीक है, आप भी बिल्कुल ऐसे ही कर लेना। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ, आपके पास अगर कैपकट नहीं है तो आप कैसे करोगे। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। ये एप्लीकेशन को बिल्कुल फ्री एप्लीकेशन है, विदाउट इंटरनेट का भी चलता है। ठीक है, बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, इसको ओपन करना और आपको सिंपल से काम इसमें भी अपना वीडियो इंपोर्ट कर लेना। ठीक है, देखो अपना वीडियो इसमें इंपोर्ट कर लेना है। देन आपके सामने यहाँ पर एक ऑडियो वाला बटन होगा ये, इस पर आपको टैप करना है। फिर आपको म्यूजिक में जाना है और इफेक्ट में, मतलब म्यूजिक में जाना है इफेक्ट में जाओगे तो आपको छोटा छोटा साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। मतलब इससे आपको कोई भी कभी भी कोई मतलब कॉपीराइट का कुछ भी का दिक्कत नहीं देखने को मिलेगा, छोटा छोटा साउंड इफेक्ट से। देखो अब यहाँ पर एक कार्टून लिखा है, फास्ट स्विच फनी मैचिन मतलब रिंगिन ऐसा व्हीकल्स वेदर मतलब सब कुछ लिखा है। ठीक है, यहाँ पर कार्टून में जाना है एंड आपको यहाँ पर देखो बहुत सारा साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। मैं आपको सबको प्ले करके दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर भी आपको बहुत सारा साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर भी देखो मतलब 3-4 इसका फाइल्स है। ठीक है, सब में अलग अलग मतलब सब कुछ है। ठीक है, यहाँ पर बहुत सारा साउंड इफेक्ट देखने को मिल रहा है, तो आप सेम तरीका से इसको भी यूज कर लेना। मैं आपको सब कुछ बता दिया एक ही वीडियो में, तो भाई इसके लिए एक लाइक कर देना और बाकी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मुझे सब्सक्राइब भी कर सकते हो। अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए मुझे नीचे आप कमेंट कर देना। बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, ख्याल रखिएगा अपना, बाय बाय।